गाइज आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों से बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास में हीरो स्प्रिंट RX 3 साइकिल है या फिर कोई और सा साइकिल और आपके साइकिल में से आवाज़ आ रहा है कुछ ची चू चा करके, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, यानी कि आप इस साउंड को कैसे रिमूव कर सकते हैं अगर आपके साइकिल में से आवाज़ आ रहा है कुछ इस तरीके से। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। सॉल्व करके तो यहाँ पर गाइस इस साइकिल में से आवाज़ कुछ अलग तरीके से आ रहा है। तो यहाँ पर आवाज़ कहाँ से आ रहा है, मेन रीज़न पता ही नहीं होता है कि आवाज़ कहाँ से आ रहा है आखिर। आपको लगता है कि सॉकर में से आ रहा होगा, लेकिन सॉकर में से नहीं आता है। सॉकर में से आवाज़ आता है, लेकिन वहाँ पर अगर आप वायलिंग कर देंगे तो आप सॉकर में से आवाज़ आना जो है वो बंद हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर मेन जो आवाज़ आता है ची चू का करके, तो वो आपको नीचे से आता है। ये वाला मैं आपको बताता हूँ, 2 मिनट रुकिए बस। तो यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं, ये जो है ना, ये यहाँ पर मूवमेंट होता है और यहीं पर से आवाज़ आ रहा था। आपको लग रहा होगा कि सॉकर में से आवाज़ आ रहा था, लेकिन सॉकर में से आवाज़ नहीं आ रहा था। मेन रीज़न मतलब मेन जो वॉइस आ रहा था, मतलब बेकार आवाज़ आ रहा था, वो यहाँ पर से आ रहा था। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको वायलिंग करना है। आप यहाँ पर दोनों साइड, एक इस मतलब इधर वाला साइड और दूसरे वाला साइड में आपको वाइल करना है, मतलब वायलिंग करना है। और वायलिंग कर दीजिएगा तो उसके बाद से आवाज़ आना बंद हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर हमारा बंद हो गया है आवाज़ आना। तो यहाँ पर मैं आपको इधर से भी दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैं दिखा नहीं पा रहा हूँ, किधर से आपको डालना है मैं आपको बताता हूँ, 1 सेकंड। यहाँ जो आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर आप वायलिंग कर दीजिएगा और इधर साइड में भी वायलिंग कर दीजिएगा। कोई सा भी आप वायल ले सकते हैं, मतलब कि जो साइकिल में डाला जाता है या फिर मोटरसाइकिल में, जो भी है आपके पास। और उसके बाद यहाँ पर मैंने सॉकर में क्या किया कि यहाँ पर जो ट्यूब होता है ना, साइकिल का ट्यूब, पंचर ट्यूब, उसको छोटा-छोटा काट लिया है कुछ इस तरीके से के शेप में, और उसको मैं लगा दिया हूँ इधर-उधर। आप देख सकते हैं कैसे मैंने लगाया है। एक पहले प्लास्टिक लगाया, उसके बाद कटा हुआ जो ट्यूब था उसे लगा दिया, फिर ऐसे ही, ताकि आवाज़ ना करे। ओके? तो आप भी इस तरीके से कर सकते हैं और इस तरीके से आगे में मैं यहाँ पर लगा दिया हूँ कुछ इस तरीके से, ताकि थोड़ा-सा भी आवाज़ ना निकले, जैसे पहले आ रहा था चूँ-चाँ करके। ओके? तो यहाँ पर रबड़ लगाने से, मतलब कि ये जो ट्यूब का कटा हुआ था वो लगा दिया है मैंने, तो इससे होगा क्या कि जो चीं-चौं करता था पहले वो नहीं करेगा और यहाँ पर मूवमेंट अच्छा होगा। ओके? तो यहाँ पर थोड़ा-सा भी आवाज़ नहीं आएगा। तो अब मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ कि कैसे अब साइकिल से आवाज़ आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं साइकिल में से आवाज़ आना बंद हो चुका है। तो यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर मैंने क्या कर दिया? तो यहाँ पर मैंने कुछ भी नहीं किया है। मैंने केवल सिर्फ़ नीचे की साइड में मैंने वायलिंग किया है, क्योंकि जो आवाज़ आ रहा था वो नीचे की साइड में से आ रहा था, ऊपर की साइड में से, मतलब सॉकर में से आवाज़ नहीं आ रहा था। थोड़ा-सा आ रहा होगा, लेकिन वहाँ पर मैंने ट्यूब लगा दिया तो थोड़ा-सा भी नॉइज़ वहाँ से भी नहीं आएगा, और मेन जो आवाज़ आ रहा था वो नीचे की साइड में से आ रहा था। तो वहाँ पर मैंने वायलिंग कर दिया और वायलिंग करने के बाद यहाँ पर सारा जो आवाज़ है वो बंद हो चुका है। तो इस तरीके से आप किसी भी साइकिल में से अगर आवाज़ आ रहा है चूँ-चा करके, तो आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको ये ट्रिक काम आता है तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करें, क्योंकि यहाँ पर ये ट्रिक ज़रूर ही काम आने वाला है, और ख़ास करके RX 3 साइकिल के लिए। तो अगर आपके पास में RX 3 साइकिल है, हीरो स्प्रिंट RX 3, तो आप इस ट्रिक को ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि यहाँ पर सभी लोग यही बोलते हैं कि भाई RX 3 की साइकिल में से आवाज़ आता है, क्या करें? तो ओके गाइस, तो यहाँ पर आप इस ट्रिक को यूज़ कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगले और नए वीडियोस में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा फ्रेंड्स।